तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अमन और बहुत बहुत स्वागत कर रहा हूं अपने यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आज मैं सोच ही रहा था कि वीडियो में क्या बनाऊं, तो मुझे लगा कि आज अपने खेत में ही बना के कुछ वीडियो बना के डालते हैं। चलो देखते हैं क्या रिएक्शन आता है। तो मैंने सोचा कि आज अपने खेत में जाके वीडियो बनाता हूं। तो दोस्तों, मैं आ चुका हूं अपने खेत में और आपको कुछ नया दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं वो है हमारा खेत। और खेत में जो राई होती है, रायड़ा, मतलब देसी भाषा में रायड़ा कहा जाता है। यहाँ गुजरात में गुजराती भाषा में रायड़ा कहते हैं, हिंदी में क्या कहते हैं मुझे नहीं पता। लेकिन आप देख सकते हैं ये खेत है और इसके आसपास मतलब झाड़ियों से गाय भैंस या कोई जानवर न घुसे, इसके लिए ये बनाया जाता है। और आप देख सकते हैं कि ये रायड़े की खेती है। अब देखो, चारों तरफ हरियाली ही हरियाली दिख रही होगी, है ना। इसे कहते हैं खेती। तो देख लो, ये राई का खेत है। मतलब आप देख सकते हो कितना अलग से दिखता है ये। मतलब खेत में क्या होता है कि कई तरह की खेती में कई प्रकार के अनाज बोए जाते हैं। मतलब सीज़न के अनुसार विंटर में कुछ इस तरह के खेत यहाँ होते हैं। और तो दोस्तों, यहाँ खेती में तो कई प्रकार की खेती की जाती है, लेकिन वो सीज़न के अनुसार होती है। जैसे कि विंटर में कुछ राई जैसा होता है, फिर समर में कुछ बाजरी जैसा, और रेन सीज़न में भी कुछ ऐसा ही होता है। वो मतलब सीज़न के अनुसार खेती की जाती है। तो दोस्तों, अभी 3 बज रहे हैं, लेकिन फिर भी आपको दिख रहा होगा पीछे धुआं। मतलब क्या है कि विंटर का सीज़न चल रहा है, सर्दियों का। तो मतलब 3 बजे हैं, फिर भी ठंड जैसा महसूस हो रहा है। और खेत के बारे में क्या बताऊं, तो आप देख सकते हो खेत कितना हरियाला होता है। बस यही मज़े होता है खेत में रहने का। मतलब विलेज का मज़ा ही कुछ और होता है, गांव में रहने का मज़ा ही कुछ और होता है। और आप देख सकते हैं पीछे मेरे पूरा सीन देख सकते हैं कितना हरियाला है। चारों तरफ खेती होती है। मतलब आसपास में कोई ज़मीन होती है जहाँ नहीं होती है, लेकिन खास करके सभी ज़मीन से खेती की जाती है। क्या होता है कि अभी यहाँ कई तरह की खेती होती है। मतलब कई तरह के अनाज बोए जाते हैं, जैसे राई हो गया, बाजरी, अनाज, अजमा, कठोल में के भी खेत होती है। लेकिन वो रेन सीजन में होती है, अभी नहीं होती है। सर्दियों में तो सिर्फ राई, अजमा और जीरे जैसा होता है। जीरा मतलब जो सब्जी बनाते हैं उसमें मसाले में काम आता है। जैसे बाजरी हो, अनाज, गेहूँ, रोटी बनाने वैसे काम आता है। तो और मैं आपको क्या बताऊँ, कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको मैं क्या बताऊं, क्या देखना चाहते हैं, गांव के बारे में कुछ देखना चाहते हैं तो कमेंट करना मत भूलना। और दोस्तों, मेरा वीडियो आपको अगर अच्छा लगता है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। चलिए दिखाता हूं मैं इसके कुछ आपको सिनेमैटिक व्यूज़। फ्रेंड्स, अभी जो है मैं घर जा रहा हूँ और घर पे जाके कुछ खाना वाना खाऊँगा। और 3 बजे मतलब अभी क्या है कि ठंड का मौसम है, तो ज़्यादा बाहर घूमना अच्छा नहीं लगता है, बहुत ठंड लग रही है। तो चलो अभी जाके। तो गाइज़, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है, मेरे व्लॉग अच्छे लगते हैं, मतलब मैं जो दिखाता हूँ आपको अच्छा लगता है, तो यार लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। लाइक शेयर नहीं करोगे चलेगा, लेकिन यार सब्सक्राइब जरूर कर देना। चलिए मिलते हैं अब अगले वीडियो।